हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्नब। चलिए मेरा साथ एक छोटा गांव चरक पत्थर और देखिए प्रकृति का एक अद्भुत कला। धनबाद जिला का गोविंदपुर ब्लॉक में एक छोटा गांव है चरक पत्थर। नाम से लगता है यहाँ का पत्थर में कुछ विशेषता है। जी हाँ, यहाँ का पत्थर बड़ी अजीब सा है। फ्रेंड्स, पूरा वीडियो देखिए और नया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आ गया हूँ गांव का अंदर। अब थोड़ा नज़र डालिए पत्थर का ऊपर। पूरा गांव में जितना पत्थर और चट्टान मिलता है उसमें छोटा छोटा सफेद धब्बा दिखाई देता है। देखिए इस पत्थर को, लगता है किसी ने इस पत्थर को अलग से सफेद गिट्टी डाल के ढलाई करके बनाया है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये नेचुरल पत्थर है, प्रकृति का एक कुदरती कमाल। ऐसा पत्थर कैसे सृष्टि हुआ, ये तो कोई भूतत्वविद बता पाएगा, लेकिन देखने में बड़ा ही सुंदर है। यहाँ पर जितना दूर तक आपका नजर जाएगा ऐसा व्हाइट स्टोन मिक्स्ड पत्थर ही नजर आएगा। हिंदी में चरक शब्द की एक मीनिंग होता है सफेदी दाग और कुष्ठ की दाग। यहाँ का पत्थर में ऐसा दाग मिलता है, इसलिए इस पूरा गांव का नाम ही चरक पत्थर हो गया है। इस प्लेस का नेचुरल व्यू बहुत ब्यूटीफुल है। पिकनिक स्पॉट के लिए आइडियल है, एकदम परफेक्ट है। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नया वीडियो लेके, तब तक गुड बाय।